मौसम बहुत शदीद सर्दी है और इस सर्दी के साथ खुश्की शामिल है। यानी हम कह सकते हैं कि शदीद खुश्क सर्द जो है वो मौसम चल रहा है। और इस मौसम में सामने आने वाला सबसे बड़ा मसला जिसने हर शख्स को जो कि जवान है, बूढ़ा है, मर्द है, औरत है, बच्चा है, हामला है, उसको अपनी लपेट में ले रखा है, वो मर्ज़, वो अलामत है जो खुश्क खांसी है, नज़ला है, ज़ुकाम है, गले की ख़राश है, गला पक जाता है, आवाज़ बैठ जाती है, शदीद सर्दी लगती है, बुखार हो जाता है। ये अलामात जो हैं इसमें हमारे जो मुल्क पाकिस्तान है इसके 70% लोग जो है वो इसमें मुब्तला नज़र आते हैं और इसी का हल ढूंढते फिर रहे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल उर्दू हेल्थ पॉइंट। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इस खुश्क सर्द मौसम में पैदा होने वाला नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले की ख़राश, ठीक है, ये कि इसके हवाले से बताएंगे। तो दोस्तों, इस मौसम में इन तमाम अवारज़ात, इन तमाम बीमारियों से बचने के लिए आपने ये कहवा बनाना है, ये हर्बल टी बनानी है जो कि इस खुश्क सर्द मौसम में खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, गले की ख़राश, बुखार, सर्दी का ज़्यादा लगना, इन तमाम अवारज़ात का बेहतरीन हल है। तो इसके लिए आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए आप नोट कर लें। सबसे पहले नंबर पर आपने लेनी है अजवैन देसी, और ये आपने लेनी है 2 चुटकियाँ। ये 2 चुटकियाँ जो है वो 1 से 1.5 ग्राम हो जाएगी, ठीक है जी। दूसरे नंबर पर आपने लेनी है अदरक, और अदरक आपने लेनी है ये जो सबसे छोटी वाली उंगली है इसके नाखून जितनी, ये भी तकरीबन 1 ग्राम बन जाएगी, ठीक है जी। और इसमें तीसरी चीज़ आपने लेनी है पुदीना खुश्क, और पुदीना खुश्क आपने लेना है 3 ग्राम, और इसमें पानी आपने लेना है 1.5 कप, ठीक है जी। 1.5 कप पानी में आपने इन तीनों चीज़ों को जो कि साफ़ सुथरी होनी चाहिए डाल के अच्छी तरह उबाल लेना है कि 1 कप बच जाए। इसमें अब आपने शहद डालना है, यानी इसको पुन छान लेना है और फिर इसको शहद से मीठा करके पी लेना है। ये एक वक्त की खुराक है। इसी तरह आपने सुबह भी लेनी है, दोपहर भी लेनी है, शाम भी लेनी है। सर्दियों के मौसम में अक्सर व बेशतर ये लेते रहें। चाय की बजाय अगर आप यही कहवा लें तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। अच्छा, ये तो है बड़े अफराद की खुराक। छोटे बच्चों को भी ये कहवा बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होता है। 1 साल के बच्चे को आपने आधी चम्मच देनी है, 1 साल से 5 साल तक के बच्चों को 2 चम्मच, और 10 साल के बच्चों को आधा कप, और 10 साल से ऊपर 20 साल तक 1 कप पूरा जो है वो आपने सुबह, दोपहर, शाम देना है। तो दोस्तों, इसमें 3 अज्जा हैं हमारे पास। अजवैन देसी है दोस्तों। अजवैन देसी का मिजाज गर्म खुश्क है और ये हमारे खून को भी पतला रखती है, खून को गर्म भी रखती है और खुश्की को दूर करती है, ठीक है जी। नालियों को खुला करती है जिसकी वजह से खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और दमे की कैफियत जो हैं वो दूर हो जाती हैं। दूसरे नंबर पर है हमारे पास पुदीना। दोस्तों, पुदीना हाज़िम है, इसका मिजाज भी गर्म खुश्क है और ये भी गर्मियों के अवारज़ात के लिए सर्दियों के अवारज़ात के लिए बेहद मुफीद है। जब सर्दी की वजह से जिसमें खुश्की हो, तेज़ाबियत बढ़ जाए और हमारी जो सांस की नाली है उस पर वरम हो जाए, इरिटेशन हो जाए, ठीक है, तो ऐसी सूरत में पुदीना अपने असरात की वजह से इन तमाम अवारज़ात को दूर कर देता है। तीसरे नंबर पर है जी अदरक, और अदरक भी एक हाज़िम जड़ी बूटी है, ठीक है, क्योंकि खुश्की सर्दी की वजह से फुजला कम खारिज होता है, ठीक है, और कब्ज़ हो जाती है, फासिद मादे जिसमें ज़्यादा रुकते हैं, यूरिक एसिड ज़्यादा रुकता है जिसकी वजह से दर्दें जो हैं वो हो जाती हैं, गला ख़राब हो जाता है,
خون کا قوام بگڑ جاتا ہے، خارش ہو جاتی ہے، تو ان تمام عوارضات کے لیے ادرک جو ہے وہ بہترین اثر دکھاتی ہے۔ تو بنیادی طور پر اجوین دیسی، پودینہ اور ادرک کی یہ ہربل ٹی جو ہے یہ انتہائی میجک اثرات رکھتی ہے اور ان تمام عوارضات کے لیے بہت مفید ہے، جن میں نزلہ، زکام، کھانسی، گلے کی خراش، خارش، الرجی، گیس، قبض، یہ جتنے بھی عوارضات ہیں یہ دور ہو جاتے ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، خود بھی سنیں اور دوسروں کو بھی فارورڈ کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔